Hi guys, welcome to my channel. So in this video I'll share my Delhi High Court Junior Judicial Assistant typing experience. और मेरा बैच 1 में था टाइपिंग एंड पेपर वाज लाइक इजी, अच्छा हुआ था। और टोटल हम लोग को 3 पेजेस दिए गए थे टाइप करने के लिए। और ऐसा नहीं था कि आपको इतना कंटेंट दे रहे हैं कि आप विद इन स्टिपुलेटेड टाइम ख़त्म कर लो। अगर आपकी स्पीड लाइक बहुत अच्छी है, लाइक अबाउट 65 है, तो आप शायद ही कर पाओ। ठीक है, तो कंटेंट, पहली बात तो जो पहला डाउट है कि कंटेंट आपको रिपीट नहीं करना है, यानी कि रीटाइप करने का टाइम आपको नहीं मिलेगा। दूसरी चीज़, जो कंटेंट कैसा था, कंटेंट वाज लाइक एक जजमेंट था, फैमिली कोर्ट का जजमेंट था। इट वाज अबाउट अ सन एंड अ मदर इलिसिट रिलेशनशिप, तो उसके बारे में था। और थोड़े बहुत जुडिशियल वर्ड्स भी थे लाइक एपिलेट, और उसके बाद डेट्स भी थी लाइक अगस्त 1 2006 ऐसे करके डेट थी। और कॉमर्स का भी यूज़ हुआ था एंड इन्वर्टेड कॉमर्स भी यूज़ हुए थे। तो ओवरऑल मेरा टाइपिंग अच्छा हुआ। इट वाज अराउंड, आई टाइप्ड अराउंड 445 वर्ड्स एंड स्ट्रोक्स मैंने नहीं देखे। स्ट्रोक्स अराउंड मेरे 2600 प्लस होंगे, यानी कि 52 के अराउंड मेरी स्पीड बैठी होगी, 52 या 53। और लास्ट में मैंने नहीं देखा। और उसके बाद जो भी आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जितने भी इंस्ट्रक्शंस इन्विजिलेटर्स आपको दे रहे हैं उनको आपको अच्छे से फॉलो करना है। बाकी और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो यू कैन कमेंट बिलो एंड और अगर कोई चीज़ मिस हो जाती है मैं कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, सो यू कैन चेक इट फ्रॉम देयर। और बाकी ऐसा नहीं है कि डरने वाली बात है, टाइपिंग इजी ही आ रही है। और जहाँ तक है कि वो स्ट्रोक वाइज काउंट करेंगे, वर्ड वाइज काउंट आई सपोज नहीं होगा। बाकी ऑल द बेस्ट टू एवरीवन जिनका भी कल है और 26 एंड 27 को है। बाकी इफ़ यू हैव एनी कमेंट्स, एनी डाउट्स, यू कैन कमेंट बिलो एंड आई रिप्लाई टू देम। थैंक यू सो मच। एंड यू कैन सी अभी मैं इधर ही हूँ, गेट नंबर 3 के पास, VIPS। तो काफ़ी अच्छा कॉलेज है ये। एंड अगर कोई भी आपको डाउट्स हो, यू कैन कमेंट एंड आई रिप्लाई टू दैट। थैंक यू सो मच।